आएगा। अभी हम लोग टाटा पावर के पास है। मेरे दोस्त की गाड़ी का हैंडल टूट गया। अभी हम लोग वही बना रहे अभी। ये गॉडजिला किंग कॉन्ग, ये इनका गाड़ी। भाई आपका वही देगा भाई, कहीं गिरा तो नहीं बोला मैं। देखो ना भाई, हैंडल टूट गया। देखो ये लोग का जुगाड़ देखो, यहाँ पे वेल्डिंग टूट गया इधर पे। देखो भाई ये रहा हैंडल, ये हैंडल ऐसा टूट गया। ऐसा हैंडल मतलब देख के लेने का। भाई ये दुकान में सबसे महंगा वाला था। आपकी वजह से, महबूब के वजह से ये टूट गया। इधर क्योंकि इन्होंने बोला था कि आप वो जगह से जाके देख रहे हो, गलती इनकी भी नहीं, गलती हमारी भी नहीं भाई। जिसने बनाया ना उसकी गलती है। इससे पहले मेरे को बोल रहे थे। अरे अरे स्क्रैचेस गिरेंगे। स्क्रैच आएगा। ये हमारे मैकेनिक भाई, अरे ये ग्रास है। ये हमारे आनंद भाई मैकेनिक, ये उनका गैरेज है। टाटा पावर से आएंगे तो आगे इनका यहाँ पे दिखेगा गैरेज। और ये बिल्डिंग के पास, दुर्गमती एम्पायर के पास। मैं और बंटी उसको लेने के लिए गए थे ना। मैं और बंटी उसको गाड़ी लेने के लिए गए थे ना, तो उसके वर्कशॉप पे ना हम लोग डैडी है, ठीक है, आनंद भाई की डैडी। क्या मशीन? पहले पूछ लिया ना। हाँ भाई ना हाँ भाई भाई गाड़ी आगे तरफ लगा दो कैसे अंदर। पूरा गाड़ी का हैंडल पूरा ओपन कर दिया अभी। ये तेरा ये पीछे खाली है, डालना है इसको। एक फेसबुक पे, एक इंस्टाग्राम पे हो गया, फेसबुक का हो गया भाई, फेसबुक का हो गया। हो गया। दुकान का नाम बोले बोला सो बोला, इनका नाम सो बोल दिया। भाई। आपका नाम क्या है? हाँ? आनंद प्रजापति। आनंद, आनंद भाई फेमस हो जाऊंगा। अपना जूना हैंडल लगा दिए केविन की गाड़ी पे। मत लगाओ तुरंत। ये लगा दिए जूना हैंडल। ये काम चालू है। अभी यही रख देने दो। अभी यही रखिए, यही रखिए। गाड़ी का हैंडल फिक्स हो गया अभी, ये वाला हैंडल, जूना हैंडल। बहुत छोटा लग रहा है। चलो छोटा हो गया ना हैंडल भाई। अभी आपको लग रहा है फील हो रहा है R15 चला रहे हो। R15 पे आ गया भाई। लाइट चालू हो गया। चलो एक तो काम हो गया। हाँ अच्छा है ना भाई। हाँ अच्छा हो गया। हाँ चलो आराम से राउंड मार के। भाई बस्ती था, आप ही ने खराब कर दिया। ये क्या है? ये गाड़ी है इनका, ये गैरेज है आनंद भाई का। ये अपना आनंद भाई की डैडी, ये उनका गैरेज। भाई हैंडल कैसा लग रहा है अभी भाई? ये लगा के सुपर। ये देखो जूना अच्छा था, अभी का अच्छा है, लेकिन ये कुर्ला में लिया था ना, ये वाला कुर्ला के लोगों भाई। ये देखो ये जूना हैंडल है। अरे यार, शाहरुख खान हो गए अभी, अरे यार ऐसा नहीं, रियल जे। और ऐसा दिखाओ भाई, ये देखो जूना हैंडल, जूना हैंडल है, जूना हैंडल है, ओ भाई सुनो, शाहरुख जूना हैंडल है वो। और ये भाई ये रहा अपना केविन का जूना हैंडल बाइक का। एक बात बताओ, यहाँ पे भाई